सो हे व्हाट इज अप गाइस, कैसे हो सारे के सारे। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग, अनदर एनर्जेटिक व्लॉग में आपका स्वागत करता है आपका भाई अनिकेत। सो गाइस वेलकम बैक। समझ रहे हो, देख रहे हो फुल एनर्जेटिक आज भी है। आज एनर्जेटिक होना भी है क्योंकि आज बाहर इतना अच्छा मौसम हो रखा है, बारिश हो रहा है। सो गाइस चलो आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं। सो हे व्हाट इज अप गाइस, कैसे हो सारे के सारे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब व्लॉग्स गाइस। कैसे हो सारे के सारे। आई होप आप सबको मेरी तरह अच्छे होंगे। चैनल तो एक और नया दिन, एक और नई जिंदगी की शुरुआत। तो अभी सुबह के बजे हैं 11:15 और अभी इधर बारिश हो रहा है मुंबई में। देख लो आज कितना फटाफट बोल दिया। ये देखो, आओ थोड़ा सा मुंबई का नजरिया दिखाता हूँ। देखो देखो फुल ऑन बारिश हो रखा है। सो वही गाइस, और हमारे पिताश्री इधर सोए हैं। सो गाइस और बताओ आप लोग का क्या हालचाल है, आप लोग क्या कर रहे हो, समझ रहे हो। आप लोग बताओ आप लोग का क्या हाल है। आप लोग देख रहे हो मेरा बाल, आज मैं फुल सेटअप करके आया। फिर व्लॉग शुरू कर 17 मार्च है ना, 17 मार्च 2021 भाई। और आज तो कुल्लू मनाली ऐसे ही ठंडा रहेगा। और ये अपना दुबई आज फिर से, इसको भी हम कुल्लू मनाली बोलेंगे क्योंकि आज इधर पूरा हॉल ये ठंडा है। आज के दिन इसको दुबई नहीं, इसको हम गुलमर्ग बोलेंगे, समझ रहे हो। क्योंकि इधर बारिश क्यों हो रहा है, क्योंकि पापा अहमदाबाद में तूफान आया ना। हाँ, गुजरात में तूफान आया है तो जामनगर तरफ, तो इधर इसके लिए बारिश हो रहा है। अच्छा है, मजा आ रहा है। आज अपने को एसी चालू करने की जरूरत नहीं है, नहीं तो एसी का बिल आता मेरे को। सो गाइस देखो, मतलब अभी दोपहर के 1 बजने वाले हैं। अभी मतलब अभी 1 बजने में अभी केवल 10 मिनट कम है। और देखो इतना अंधेरा है कि मतलब मेरे को लाइट चालू करके व्लॉग बनाना पड़ रहा है। पर बारिश सॉलिड हो रहा है भाई, मजा आ रहा है। मतलब ऐसा आज ना पूरे दिन में एसी भी नहीं चालू किया। ये देखो कितना अच्छा मौसम हो रखा है। ये देख लो ये मेरे घर के बाहर का व्यू है कुछ ऐसा। और बाहर कपड़े सूख रहे, इसके लिए आपको बार बार दिखाना नहीं चाह रहा था, पर क्या करूं। और देखो अगर मैं लाइट बंद कर दूं तो देखो पूरा अंधेरा हो जा रहा है। पूरा व्लॉग देख रहे हो कैसा बन रहा है। इसके लिए लाइट चालू करके अपने को व्लॉग बनाना पड़ रहा है, पर बना लेंगे। 1 hour later. So hey what is up guys, देख रहे हो एक्चुअली मैं अपना एक काम कर रहा हूँ। मतलब आप लोगों को पता रहेगा कि मतलब मैंने बहुत समय पहले मतलब एक कंटेंट डाला था कि मतलब मेरे चैनल पे कॉपीराइट आया है, तो वही मैं लैपटॉप के माध्यम से देखने का कोशिश कर रहा हूँ। अरे गाइस ये देखो कितना जोर का बारिश आया है। देखो ये देखो गाइस, देखो कितने जोर का हवा चल रहा है। देख रहे हो, देखो 3 बजा, अभी तो 1 बज रहे। लगता है उसके ट्रेलर चालू हो गया है, आई थिंक सो। देख लो, खैर हम लोगों को अपना काम करना है तो अपना काम कर लेते भाई। ये सब तो हम लोग देखते उठते रहेंगे भाई। चलो देखते हैं। चलो सर्च करते, चलो डालते www पर भयंकर बारिश हो रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। www.youtube.com
अभी अपने को दूसरा अकाउंट डालना है भाई, मेरा अकाउंट डालना है मेरे को। और चैनल ये, हाँ यार मैं ऐसे तो अपना अपलोड कर सकता हूँ यार। यार अभी मेरे को ये नहीं करना है। अबे यार वैसे चलो इसके बाद मिलता हूँ। और एक और टाइम आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ कि देखो कितना अच्छा बारिश हो रहा है। लगता है इस टाइम मुंबई में मैं मेरे को क्या, मैंने कितने बार बोला रहेगा कि सो गाइस देखो, मतलब मैंने अभी आप लोग ये जो नाइट राइड अलोन एक्टिवा देख रहे हो, इसके ऊपर कॉपीराइट क्लेम आ रखा है। सो गाइस इसको मतलब मैं कब से ट्राई कर रहा हूँ, मतलब हटाने का, हट नहीं रहा। एक ये है, बाकी सब हट गया है। समझ में नहीं आ रहा है। आप लोगों के पास कुछ ऐसा कुछ आइडिया रहेगा तो बताओ कैसे हटाए, क्योंकि इसको ट्रिम ब्रिम करके सब देख चुका हूँ और मतलब म्यूजिक हटाने का भी कोशिश किया। अगर कुछ है, ये दोनों वीडियो आई थिंक सो मतलब मेरे को डिलीट करना पड़ेगा। ये एक हार्ट वॉज पेनिंग और बाद में एक नाइट राइड ऑन एक्टिवा। सो गाइस डिलीट तो करना पड़ेगा कि देखो इसके ऊपर कॉपीराइट क्लेम है। बाकी सब ये देखो गाइस इसके ऊपर हट चुका है। वर्स्ट कंडीशन ऑफ दिल्ली, इसके ऊपर मतलब हट चुका है। 2000 years later. सो ही व्हाट्स अप गाइस देखो, अगर आप लोगों को मुझसे कैसा भी चैलेंजिंग वीडियो करवाना है, प्लीज़ बोल रहा हूँ, कमेंट डाउन करो। समझ रहे हो? अबे ऐसे बात इसके लिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी सुबह के 6 बज रहे, मैं ना सो गया था और मैं अब भी जाके ये वीडियो चालू कर रहा हूँ, कंटिन्यू कर रहा हूँ। फिर बाद में 7 बजे या 8 बजे आपको प्रीमियर में मिल जाएगा। सो वही गाइस, आप लोग बताओ अगर आप लोगों को अगर आप लोगों को चैलेंजिंग वीडियो करवाना है तो प्लीज़ मेरे को कमेंट डाउन करो, क्योंकि मेरे को अभी ऐसा कुछ आइडिया तो नहीं आ रहा है, शायद से आप लोगों को आता होगा। सो गाइस प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो। और बाहर अभी भी बारिश हो ही रहा है, आज पूरा रात बारिश हुआ, पर मैंने आज अंदर एसी चालू कर रखा है। सो वही गाइस, कुछ भी चैलेंजिंग वीडियो करवाना है प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो। चलो आप लोगों को भी आगे मिलता हूँ। A few minutes later. सो आई होप गाइस सबको वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो गाइस लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब करना। सो गाइस आपको ऐसे किसी अच्छे वीडियो में मिलूंगा। टिल देन बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे। सो गाइस चलो बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे। और बाहर कोरोना बहुत बढ़ रहा है तो मास्क पहने मत निकलना, मास्क नहीं तो जिंदगी भी नहीं। सो गाइस चलो बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे, बाय।